ये प्रश्न या तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेंगे या ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनेंगे या ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। 1.25 इंटू 1.25 और 0.75 गुणे 0.75 यानी कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर। ए का होल स्क्वायर यानी कि इसको लिख सकते हैं 1.25 प्लस 0.75 का होल स्क्वायर। इसको हम जोड़ेंगे तो 2 हो जाएगा और 2 का स्क्वायर 4 होता है। आंसर कितना होगा 4।